जैसे ही वे अंदर गए उन्होंने तुरंत दरवाजा बंद कर दिया। इससे कप्तान बहुत डर गया। लियान मांग ने सभी को सतर्क रहने का आदेश दिया, लेकिन अगला दृश्य अप्रत्याशित था। एक लेजर अचानक उनकी ओर तेजी से बढ़ा। खतरे के समय कुछ लोग तुरंत जमीन पर लेट गए, लेकिन सैनिक की उंगली तुरंत 5 टुकड़ों में कट गई। कप्तान डर के मारे तुरंत पीछे के मेडिकल सैनिक को बुलाने लगा, लेकिन उसे नहीं पता था कि उसका सिर पहले ही गायब हो चुका था। हालांकि इससे पहले कि वे दोनों संभल पाते, मौत की लेजर फिर से उनकी ओर बढ़ी। आनन फानन में सैनिक लियान मांग कूद कर बचने की कोशिश की, लेकिन दिशा बदलने वाली लेजर ने उसे बीच में ही काट दिया। सौभाग्य से कप्तान ने तेजी से ऊपर की ओर पकड़ लिया। धन्यवाद।